everyone. Today we discuss about the stethoscope. स्टेथोस्कोप क्या है, कैसे यूज करते हैं, आज हम वीडियो में डिस्कस करेंगे. ठीक, जैसे कि ये स्टेथोस्कोप है, ये हमारा ईयर पार्ट है, ये हमारी स्टेथोस्कोप की बॉडी है, ये हमारे डायफ्राम पार्ट है और ये हमारी बेल है. फर्स्टली हम लोग इसको ऑन ऑफ करते हैं. यहाँ पे एक नॉच होता है जिससे स्टेथोस्कोप को ये ऑफ किया, ये ऑन किया. एंड ईयर पीस हमेशा हम ये लगाते हैं कि इसकी जो साइड्स हैं हमेशा बाहर की तरफ होना चाहिए और इजीली ओपन होना चाहिए. ठीक, इजीली ओपन होगा देन वी स्टार्ट द ईयर पीस, देन वी चेक इट. This is off. This is on. The sound on the ear have a pricking sound. Then we confirm that